हेलो व्यूवर्स एंड अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज की जो मैं आप लोगों के लिए टिप लेकर आई हूँ वो बहुत ही यूज़फुल है उन लोगों के लिए जिनके बच्चों को खांसी रहती है और खांसी बहुत ज़्यादा सीवियर होती है। तो ये रेमेडी जो मैं आपको बताऊँगी ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है, आप इसको ज़रूर घर में ट्राई करके देखिएगा। अब इसमें आपको चाहिए क्या, आपको सिर्फ़ और सिर्फ 2 पोटैटो स्लाइसेस चाहिए, आलू के स्लाइसेस चाहिए हैं। और जब भी आपका बच्चा रात के टाइम पे सोए, आपने उसके सॉक्स के अंदर वो स्लाइसेस रख देने हैं। यकीन माने आपका बच्चा उसी वक़्त, आपके बच्चे की सारी खांसी ख़त्म हो जाएगी, वो सुकून से सोएगा। आप खुद ही ये फ़र्क उसमें देखेंगे कि कितना फ़र्क पड़ा है उसको पोटैटो स्लाइसेस रखने से। तो ये छोटी-सी रेमेडी मैं बता रही हूँ। वैसे भी आप लोग जानते हैं कि आलू के कितने फ़ायदे हैं स्किन के लिए, हेयर्स के लिए। आप लोग इसको व्हाइटनिंग के लिए भी यूज़ करते हो, स्किन को टाइट करने के लिए भी यूज़ करते हो। मोस्टली स्किन टाइट करने के लिए पोटैटो का जूस जो है वो इस्तेमाल किया जाता है। बालों की ग्रोथ को अच्छा करने के लिए पोटैटो जूस इस्तेमाल किया जाता है, उससे बालों को धोया जाता है। तो बालों के लिए भी इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं और स्किन के लिए भी इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो इसको आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। और सॉरी, बहुत टाइम बाद मैं वीडियो डाल रही हूँ क्योंकि मैं बहुत ही ज़्यादा सीवियर बीमार थी। इसकी वजह से मैं आप लोगों को कोई वीडियो शेयर नहीं कर पाई आपसे। तो उम्मीद है कि आप लोग मेरे लिए दुआ करेंगे कि मैं जल्द अज जल्द सेहतयाब हो जाऊँ और ज़्यादा। तो तब तक के लिए, अगली वीडियो के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह